So hello everyone, I am Animesh and welcome back to my another vlog, that is Begunkodar Railway Station. So hum nikal gaya Begunkodar Railway Stations ke liye. Jo Begunkodar Railway Stations hai, to usse do station pehle hi main rehta hu, and ye raha mera college, Purulia Government Engineering College. So hum nikal gaya and mere sath hai mera friend Vishwajit and Kushal. एंड ये रहा हमारा देवजीत एंड मेरा जो रूम पार्टनर है, ये रहा मेरा रूम पार्टनर रानाजीत, ठीक है, और ये रहा मैं, ठीक है. एंड सच में यार, जाने के टाइम ना बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, बट मेरे साथ जो है मेरा तीन दोस्त, तो इसलिए डरने की कोई बात भी नहीं था. एंड नेक्स्ट हमारा स्टेशन आ गया, सो हम उतरने वाले हैं बेगुनकोदर रेलवे स्टेशन के लिए में. तो फिर क्या, चलो चलते हैं बेगुनकोदर रेलवे स्टेशन में. एक्चुअली वहां पर भूत होता है या नहीं, आज हम पता करेंगे. एंड मेरा जो दोस्त था, इस तीनों में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट था, ठीक है, एंड मुझसे भी ज़्यादा एक्साइटमेंट था इसमें. एंड फाइनली हम लोग स्टेशन के अंदर आ गया. एंड आने के बाद मुझको ये एक टिकट काउंटर मिला, ठीक है, जहाँ पर कोई भी नहीं था उस टाइम. हम लोग रात की ऑलमोस्ट 10 बजे पहुँच गया था. एंड उसके बाद हम लोगों को एक दुकान मिला जहाँ पर कोई भी नहीं मिला, बट यहाँ पर एक बेड हम लोगों को दिखा और कोई ठाकुर की एंड कुछ भगवान की तस्वीरें थी, ठीक है. और इसके बाद हम लोग निकल गया उस दुकान से. एंड गाइस, इसके बाद जो हुआ वो हम लोग बहुत ज़्यादा शॉक हो गया था, क्योंकि ये जो टायर था ये अपने आप ही हिल रहा था, ठीक है, आसपास कोई भी बंदा नहीं था, तो हम बहुत ज़्यादा घबरा गया था. एंड नेक्स्ट जो हम लोगों ने देखा, वहाँ पर एक ट्यूब वेल था एंड उसमें से पानी निकल रहा था. एंड उसके बाद जो हुआ हम लोगों के साथ वो बहुत ज़्यादा बुरा हुआ, क्योंकि वहाँ पर एक अंकल आया था एंड आने के बाद हम लोगों की कहा कि यहाँ स्टेशन पे रहना नहीं चाहिए, अगर तुम इस स्टेशन में रहोगे तो हम गाँव के आदमी बुलाकर तुम लोगों को मारेंगे. तो उसके बाद हम लोग वहाँ से निकल गया एंड उसके पास में ही एक होटल था. तो वहाँ पर एक भाई साहब था, मैंने हम लोगों को उससे पूछा. तो अब এখানে কিছু ভূতড়া স্টেশন মানে কি বলবো, এটা বহুত আদিম কালের বয়সের একটা বেগুনকোদর মাস্টার ছিল আর একটা ওর ওয়াইফ ছিল. তো কোনো দুর্বিপদে মানে এখানে ইয়ে হয়েছিল, তো এখানে মৃত্যু হয়েছিল, তো তাই ওটার জন্য কোনো এখানে লোকাল মানে একটা ডেটা তো আরামসে লোক মানে লোকজন চলাচল করবে করে. এখানে ভূতড়া স্টেশন বলতে এটা ইউটিউব চ্যানেলে আছে, আদার্স কী বলে দেবো, এখানে কলকাতা বাইরে থেকেও বহু অনেক দূর থেকে লোক এসেছে, কিন্তু এখানে দাদা কিচ্ছু এখানে ভূতুত নেই. আমরা এই গ্রামের লোক, আমরা এখানেই বসবাস করি, এখানে কিচ্ছু ভূতড়া স্টেশন নেই দাদা. হ্যাঁ, এখানে মারা গেছিলো, তো মারা যাওয়ার পরে মানে একটা কি বলে দেবো, সুসাইড হয়েছিল না অন্য, সুসাইড করেছিল, সুসাইড করেছিল. হ্যাঁ, ওটা করেছিল. আগে এখানে ছিল একটা রাজা আর একটা রানী ছিল, তো ওর ওয়াইফ ছিল, তো ওরা এখানেই বাস করতো, খাবার দাবার এখানে হতো. তারপরে এটা একটা বড় একটা মানে স্টেশন বানাচ্ছিল, তো ওটা বললো না রাজা রানী সুসাইড করেছিল. হ্যাঁ, দুজনে ওটা থেকে মানে এটাতে একটা হাওয়া উড়ে গেল, সেখানে ভূতড়া স্টেশন এখানে বহুত আছে. হ্যাঁ, না বন্ধ তো নেই দাদা, এখানে মানে স্টেশন থামতো, মানে ট্রেন থামতো না শুনলে. হ্যাঁ, মানে আগে, এখন তো 2009 এর পর থেকে না, এখন রাত্রে 11টা তো ট্রেন, তারপরে আর এখানে ট্রেন যাবে. কিছু ব্যাপার নেই দাদা, তোমরা আরাম তোমরা বলবে সেটা, আমরা কোনো ভিডিও কোনো ইউটিউবার নই, আমরা কলেজ স্টুডেন্ট বডি, আমরা এখানে এমনি বেড়াতে এসেছি, এখন যাবো না দরকার নেই দাদা. এখানে বহুতগুলো এসেছিল, এখান থেকে পুলিশ মানে কলকাতা থেকে লোক এসেছিল, কলকাতার লোককে আমাদের গ্রামের লোকে অনেক মেরেছিল, তারপরে গাড়ি সিসা মিশে ভেঙে দিয়েছিল. আচ্ছা আচ্ছা, পুলিশের কাছে পারমিশন ছিল, এখন পুলিশে আর এখানে পারমিশন এখন দেয়.
ওই জন্য এখন বাইরে থেকে লোক আসে দিনের বেলা, রাত্রের বেলা মানে কাকু শুটিং করতে দেয়, রাত্রের বেলা করতে গেলে রেলওয়ে স্টেশন পুলিশকে পারমিশন নিতে হয়। আচ্ছা আচ্ছা। एंड उसके थोड़ी बाद हम निकल गया स्टेशन के पास, एक कुआ था उसको देखने, क्योंकि बहुत सारे न्यूज़ चैनल या यूट्यूब चैनल में हमने देखा कि ये जो कुआ है यहाँ से बहुत सारा पैरानॉर्मल एक्टिविटी होता है, साउंड वगैरह निकलता है, बट हम लोगों का ऐसा कुछ नहीं लगा कि बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है किसी की। एंड ये जो कुआ था ये 1973 को बनवाया गया था साउथ ईस्टर्न रेलवे की तरफ से। एंड हम लोगों के पास एक वीडियो क्लिप नहीं है, बिकॉज हमने जो एक वीडियो शूट कर रहा था, ठीक है, मैं उसमें बैठा रहूँगा और उसके बाद ट्रेन चला जाएगा तो हम उठ कर चला जाएंगे, ठीक है। तो यही था हमारा वीडियो क्लिप, बट वहाँ पर हम लोगों को दिखा कि जो वीडियो हो रहा था मैं सिर्फ बैठा था, वो दिखा रहा था, बट उसके बाद में जो उठा और जो ट्रेन निकल रहा था वो हम लोगों को नहीं मिला, ठीक है। और उसके बाद जो ट्रेन गया वो दिखा रहा था, बट हमने जो उठ के चला तो वो क्लिप में बिल्कुल भी नहीं था। तो इस वजह से हम लोगों को थोड़ा डाउट लगा। और ये रहा बेगुनकोदर रेलवे स्टेशन की पीछे वाली हिस्से। और गाइस यहाँ से थोड़ा बहुत आवाज़ हम लोगों को सुनाई दी। एंड गाइस कैसा लगा हम लोगों का वीडियो आप लोगों को, ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लोगों को कमेंट कीजिए और थोड़ा सपोर्ट कीजिए, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।